दोस्तों, एक ऐसा रहस्यमय पक्षी जो अमर है, फिनिक्स। हो सकता है ये नाम आपने पहली बार सुना हो, लेकिन फिनिक्स चिड़िया का जिक्र अधिकतर मिस्र के लोक कथाओं में देखने को मिलता है। कहा जाता है कि फिनिक्स एक बहुत ही खूबसूरत और अमर पक्षी है और लोक कथाओं के अनुसार फिनिक्स सुनहरी रंग और सोने की चमक वाली बहुत ही सुंदर चिड़िया है और इसकी पूंछ हरी, नीली या बैगनी रंग की होती है। एक फिनिक्स की उम्र बहुत लंबी होती है, जो कि 500 सालों से भी अधिक होती है। जब फिनिक्स के मरने का समय आता है तो वो कुछ खुशबूदार टहनियों का घोंसला बनाती है और घोंसले और खुद को आग लगा देती है। इसके बाद इसके राख से ही नए फिनिक्स का जन्म होता है, जिसकी उम्र पुराने फिनिक्स के जितना ही होती है और मरते समय यही प्रोसेस दोहराते हैं, इसलिए इन्हें अमर चिड़िया बताया गया है। दोस्तों, क्या आप इस चिड़िया के बारे में जानते थे?